जीजा नमस्ते। हट साला, तुम्हारे यहाँ हमेशा यही नौटंकी रहता है। अरे वो लड़का है, उसको बुद्धि नहीं है तो तुम्हारे अंदर तो अकल है। अरे दामाद जी, आप नहीं जानते, वो बहुत हरामी लवंडा है। चलिए घर में चलिए। रुको जरा, सबर करो। अरे यार, हम कह रहे हैं घर का दुलारा लड़का है तो शरारत तो करबे करेगा। सारी बात